मित्रों नमस्कार। आपने एक ठीक कुछ पंक्तियाँ सुनी होगी, ये कल कल छल छल बहती क्या कहती गंगा धारा। और हमारे उदयपुर की ये गंगा धारा ये सिसारमा नदी है, जो आज मैं जिस जगह खड़ा हूँ उस लेवल पर ये पानी आ रहा है, यानी करीब 6 फीट के करीब ये चल रही है। पिछोला 5.5 फीट भर चुका है, 5 फीट और खाली है। मैं आपको इसके दर्शन करा रहा हूँ, आप आइए देखिए और इसका आनंद लीजिए। ये कल रात से जो बारिश हुई है उसका सारा नज़ारा मैं आपको दिखा रहा हूँ, और चारों तरफ पानी ही पानी आपको नज़र आ रहा है। और मैं जब सवेरे ये साइकिल लेकर हिरण मंगरी से चला हूँ तो मुझे आधी साइकिल पानी में डूबी एक जगह ऐसा सामना करना पड़ा। और ये अद्भुत नज़ारा आज मैं आपके लिए आपको घर बैठे दिखा रहा हूँ, उसका आनंद लीजिए। भाद्रपद महीना लग चुका है और भादवा एकम के दिन ये बारिश इस तरह नज़ारा हमको सुकून दे रहा है, चैन दे रहा है। हमने पूरे जुलाई माह इसका इंतज़ार किया और आज हम इस सब बारिश का आनंद और इस झीलों के भरने का आनंद ले रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। सिसारमा से डॉक्टर प्रदीप कुमावत, थैंक यू।